चलें जी, अब हम भी बंद करें गेट को। आज आप ही जा रही है, भाई नहीं जा रहा, तो निकलें फिर बच्चों को छोड़ने के लिए। अस्सलाम वालेकुम मूसा जी। है मूसा, ये देखो कितने प्यारे लग रहे हो। ये मेरा बेटा है। ये देखो देखो, ये कितना प्यारा लड़का है। सलमान खान, ये कितना प्यारा लड़का है, बताओ मुझे। ज्यादा ही है थोड़ा। ये कितना प्यारा लड़का है। ये मूसा कितना प्यारा है। अच्छा, कल मूसा फंक्शन पे जा रहा है स्कूल के? नहीं, ट्रिप पे भी नहीं जाना? ट्रिप पे जाना है, बोनफायर पे नहीं जाना? क्यों? मामा ने मना किया। मामा क्या कहती हैं? मामा कह रही नहीं जाना। बोलो लो जी, मामा मैं अपने स्कूल के फंक्शन ना देखूं? बोलो फिर मुझे कैसे पता चलेगा स्कूल में क्या क्या होता है? मैंने डांस में नहीं हिस्सा लिया। डांस में हिस्सा नहीं लिया? लो जी, सबसे ज्यादा प्यारा डांस ही मूसा करता है। तो मूसा ने डांस में हिस्सा क्यों नहीं लिया? पता नहीं। भंगड़ा नहीं था डालना? मैं क्या पूछ रही हूँ? मूसा, मूसा, मुइज माज और उन्होंने भंगड़े डालने हैं, कवालियां करनी है, क्या करना है? लो जी, वैसे क्या करना था आप लोगों ने? नहीं, ना जाना बाद की बात है, पहले अगर अगर पार्टिसिपेट किया तो किस चीज में किया है? किसी में भी नहीं किया। लो, आप लोग तो कह रहे थे कि किया। हम लोगों ने हिस्सा लिया हुआ है। हिस्सा लिया था, फिर साथ में भी ना करते। क्यों? आप लोग अपने से ही ना कर रहे हो? मैंने भी किया था। क्या कहा था? मामा को बताया था। फिर जी, फ्राइडे का दिन चल रहा है, नाश्ते का टाइम है। बच्चों को स्कूल छोड़ने के बाद ज़ैनब की पीटीएम अटेंड की है हमने, और अभी ज़ैनब आज घर में है। और यहाँ पे मैं ऑमलेट बना रही हूँ, प्याज मिर्च वाला। और यहाँ पे ज़ैनब का पराठा बन गया और रज़ा की भी रोटी बन गई है। यहाँ पे बन रहा है मेरा पराठा। उसके बाद ऑमलेट बनाएंगे और करेंगे नाश्ता। चाय भी रखी हुई है, ये पानी भी हम गर्म करके पीते हैं। तो बस अभी तक की यही रूटीन है, एक हाथ में मोबाइल और एक हाथ में अब काम करो। अभी तक की यही रूटीन चल रही है, बाकी साथ साथ चलते रहेंगे। टाइम हो गया तकरीबन 11:15 का। तो ये मैं चाय बनाऊंगी, ज़ैनब की चाय ये मैंने बना के रख ली है फ्रेश दूध की। और यहाँ पे हम एवरीडे की चाय बनाएंगे। अभी इसको पलटने लगी हूँ, टूट ना जाइए। टूट गया, इसको जुड़ने देते हैं अभी एग के साथ। इसकी ना आंच मज़ीद हल्की कर दें ताकि नीचे से जले ना। मामा कितना सख्त बाल है। ये हमारी चाय भी रेडी हो गई है जी गाइस। ये हमारा मज़ेदार सा ऑमलेट रेडी। टूटा नहीं है, मैंने इसको बचा लिया था, जोड़ पा लिया था। और यहाँ पे मेरी ज़ैनब अभी कर रही है गरम। ये हमारे बने हुए हैं दाल कद्दू। ज़ैनब मिक्स ऐसे नहीं ना करते बेटे, एक मिनट है, इसको गरम करने लगी हूँ। ठहर जो, जिससे रात को भी हमने इसी से खाना खाया था, बड़ा ही मज़ा आया था। और यहाँ पे जी मेरी चाय, ये दादी अम्मा जो है ना टिकने नहीं देती मुझे। चलो जल्दी करो करो। और फिर चाय बनाएंगे और करेंगे नाश्ता गर्मा गर्म सा। ये है जी मेरा पराठा। जी फाइनल हो गया जी हमारा नाश्ता, ये देख सकते हैं। ठीक है जी, रोटी पानी चाय सालन अंडा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये भी चाय है। हाँ जी, ये भी ज़ैनब की भी जी चाय है।
चलें जी, अभी नाश्ता करने लगे हैं, फिर मिलते हैं बाद में, ठीक है। ज़ैनब सबसे पहले क्या पीती है? पानी। पानी पिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बच्ची घर हो ना, बड़ा तंग करती है। कब तंग करी मैं? चाय पीने के तरीके कौन कौन से हैं? नहीं बताना। हैं? घर में घर में चाय ऐसे पीते हैं? अच्छा, और? दादा घर में। वाह, मज़ा ले लेके। अभी इसकी ना मैंने ऑयलिंग करनी है, फ्राइडे मामा है। नहीं करनी। नहीं बेटे, फ्राइडे है ना, हाँ, ऑयलिंग कर लो ना कर थोड़े लेना। टाइम के लिए, फिर बाद में नहीं नहीं कर लेंगे। हाँ, क्या करना? नहीं, ऐसे नहीं करते। वो देखो कितना वो रोशनी नहीं आ रही बाहर से। ये लो। ये देखें अब कितनी प्यारी रोशनी आ गई है। मैजिक, ये तो मैजिक हो गया ना। तो मुंह से जादू है। मैजिक मैजिक मैजिक। ये क्या हो रहा है? क्या है यार? कौन है? अच्छा, कूड़े वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल जी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि जी सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खैरियत से होंगे जी। फ्राइडे वाले दिन का व्लॉग हमने वहीं पे एंड कर दिया। अब आ गए सैटरडे को मैंने कोई भी व्लॉग नहीं किया, उसकी भी रीज़न आगे चल के मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। अभी हम लोग जा रहे थे, बच्चों का फंक्शन है आज बोन फायर स्कूल में, तो उसी के लिए हम लोग निकले थे। और यहाँ पे हम लोग स्कूल पहुँच गया, और बस अभी जब हम लोग पहुँचे तो फंक्शन स्टार्ट हो चुका था, क्योंकि बच्चों को हम लोगों ने 6 बजे के करीब ही भेज दिया था। खुद हम लोग थोड़ा सा लेट गए कि फ़ंक्शन स्टार्ट हो जाए और फिर ही हम लोग जाएंगे, तो हमारे जाने से पहले फ़ंक्शन स्टार्ट हो चुका था। और बाद में फिर मैं, अम्मी और अब्दुल्ला भाई, मूसा और ज़ैनब, हम 5 लोग जो है ना, चारों बाद में गए थे। बाकी सारे बच्चे जो थे ऑलरेडी जा चुके थे, आप भी नहीं थी गई। तो बस मेरे माइंड में ये था कि मुआज़ ने पार्टिसिपेट किया हुआ है, मैं उसके टाइम पे पहुंच जाऊं बस किसी ना किसी तरीके से। वो कह रहा था मामा जी आपने लाज़म आना है, आपने लाज़म आना है। तो मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि मेरा बेटा फ़र्स्ट टाइम पार्टिसिपेट करे और मैं देखने ना आऊँ। तो अभी ये देख सकते हैं, इसमें आप लोगों को मुआज़ भी नज़र आ रहा होगा। अभी दोबारा मैं आपको एरो के साथ दिखाती हूँ कि ये मोहम्मद मुआज़ है। तो मेरी तो बस यही, मैंने दूसरे बच्चों को भी बोला था कि आप लोग भी पार्टिसिपेट करते, बट उन्होंने नहीं किया। ये यहाँ का देख सकते हैं सेटअप इन्होंने जो किया हुआ था। टोटल फैमिलीज आई हुई थी, बच्चों के पेरेंट्स थे, बहन भाई थे, सब कुछ यानी कि सभी आए हुए थे। इनके ये सूफियाना कलाम जो इन्होंने इस पे किया है, ये काफ़ी लेट चला था, तो ये काफ़ी इंतज़ार करते रहे इसी तरह। और मौत कहता मामा मैं तो बहुत ही कंफ्यूज हो गया था, अभी मैं चला नहीं सकती इस पे वॉइस उसकी, क्योंकि कॉपीराइट क्लेम का भी इशू आ जाता है। तो ऐसे बस थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दूँगी। बड़ा दिल कर रहा है कि कम्प्लीटली आप लोगों को दिखाऊं, लेकिन नहीं दिखा पाऊँगी। लेकिन हमारे बाकी बच्चे भी काश पार्टिसिपेट कर लेते, लेकिन उनको ये था कि हमने जाना ही नहीं। उनको इस दफ़ा मैंने ज़बरदस्ती पे चल, नहीं आप लोगों के स्कूल का फंक्शन है, अटेंड करो जाके। मुआज़ ने भी फ़र्स्ट टाइम ये पार्टिसिपेट किया और मुझे बड़ी खुशी हुई। ये ब्लैक वेस्ट कोट और वाइट सूट वाला मोहम्मद मुआज़ है। इस तरह पार्टिसिपेट करने से ना स्कूल में बच्चों को मतलब कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना उनका हाई होता है। तो मेरा माइंड ये था कि नहीं मेरे सारे बच्चे इस तरह करें, लेकिन मुइज़ तो मेरे इस कैमरे के सामने नहीं आता, तो वहाँ क्या करेगा कुछ। ओनो माशाल्लाह अच्छा है, वो कर लेता है, लेकिन पता नहीं सारे क्लास फेलोज़ मिलके इन्होंने क्यों नहीं किया। और यहाँ पे बस इस दफ़ा मुआज़, मूसा भी अच्छा है इस मामले में, ज़ैनब भी ठीक है, लेकिन ज़ैनब का मैंने स्कूल चेंज करवा दिया हुआ है, इस वजह से वो उसने पार्टिसिपेट नहीं किया, नहीं तो लास्ट टाइम उसने भी किया था। और जी यहाँ पे मुआज़ आप लोगों को दिख गया होगा। अच्छा जी, अब मैं नेक्स्ट रीज़न आप लोगों को बता दूँ कि मैंने व्लॉग प्रॉपर किया है। ये नहीं कि मैंने फ्राइडे वाले दिन या सैटरडे वाले दिन व्लॉग क्लिप्स नहीं किए। व्लॉग मैं करती रही हूँ, लेकिन वो इससे हटके था। वो हम लोग ऊपर वाले पोर्शन के जो हमारा फर्स्ट फ्लोर है उसकी हम पेंट कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि वो पेंट का जो व्लॉग होगा ना वो सेपरेट कर देती हूँ, इसको सेपरेट कर देती हूँ, नहीं तो मिक्स हो जाएगा, फिर किसी की भी समझ नहीं आती कि क्या क्या दिखाया जा रहा है। मुझे ये था कि एक दफ़ा पेंट कंप्लीट भी हो जाए, ना होने से लेके होने तक का सारा इकट्ठा दिखा दूँगी आप लोगों को।
इसलिए बस थोड़ा सा व्लॉग भी लेट हो रहा था। तो यहाँ पे अब बस बच्चों का देख सकते हैं आप कितना अच्छा वो कर रहे हैं। तो इसका पीछे म्यूज़िक मैं नहीं चला सकती, किस म्यूज़िक पे वो कर रहे थे, क्योंकि कॉपीराइट क्लेम का इशू है। सभी क्लासेस के बच्चों ने बड़ी ही मेहनत की हुई थी। तो जिन जिन के बच्चों ने पार्टिसिपेट किया हुआ था वही माँ ऐसे कैमरे लेके अपने अपने बच्चों को रिकॉर्ड में लेके आ रही थी कि हम लोग अब ये वाली जो है बेहतरीन मोमेंट है ये उनकी लाइफ की, उसको रिकॉर्ड करके पास रख लें, सेव कर लें। सो यही सब कुछ कर रहे थे। ये तकरीबन मुआज़ लोगों का 5 मिनट का था। अब इसको मैं दोबारा जितना भी है ना बाकी इसको कट कर देते हैं और फिर चलते हैं आगे। आपको छोटा सा शॉर्ट सा क्लिप है वो दिखाऊंगी और बस एंड करेंगे फिर व्लॉग को। यहाँ पे अम्मी गई हुई थी बच्चों के लिए रिफ्रेशमेंट का इंतज़ाम करने। यहाँ पे बारबेक्यू स्टॉल लगा हुआ था, गोलगप्पे का लगा हुआ था। तो अम्मी कहते कि चले बच्चों कुछ ना कुछ खा पी के घर चलते हैं। तो बस इसीलिए ये देखे मुआज़ भी आ गया और खुश भी वो था। तो यहाँ पे मैं, ज़ैनब और मूसा सब बैठे हुए थे, देख रहे थे बच्चे जो जो परफॉर्म कर रहे थे, उन्हीं को बस देख रहे थे। तो साथ में अभी व्लॉग को एंड करेंगे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।